ये बाइक है पल्सर, ये स्टार्ट नहीं हो रही है, बैटरी इसकी ख़राब हो रखी है। तो ये कैपेसिटर हम लगा रहे हैं 25 वोल्ट और 4700 यूएफ का है ये। इसकी मैंने पन्नी उतार दी ऊपर की, और इसके माइनस भी लिखा रहता है इस पर कैपेसिटर पे, और प्लस भी। तो बैटरी में माइनस से माइनस लगेगा, प्लस से प्लस लगेगा इस कैपेसिटर का, तारे दोनों। तो गाड़ी आपकी स्टार्ट हो जाएगी, नहीं मिसिंग करेगी, नहीं ओके हो जाएगी। एक्स प्रो में भी यही लग जाता है कैपेसिटर, अगर बैटरी ख़राब हो जाती है तब। लेकिन एक्टिवा में काम नहीं करता है, 5G नहीं 6G में ये कैपेसिटर काम नहीं करता है। बैटरी ही नहीं डालनी पड़ती है एक्टिवा में, और बाइकों में ही काम कर जाता है। शुक्रिया।